मिस्टर इंद्रदेव जी, आप कॉल रिसीव कर लीजिए। बहुत देर से आपको कॉल बज रहा है मिस्टर इंद्रदेव जी। जहाँ पे होंगे आप भाई का कॉल रिसीव कर लीजिए। क्यों नहीं रिसीव कर रहे इंद्रदेव जी? आपका कॉल का घंटी बज रहा है। जहाँ पे होंगे 1 मिनट समय निकालिएगा और कॉल रिसीव कर लीजिएगा। आपका भाई बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं इंद्रजीत जी। जल्दी रिसीव कर लीजिए, बहुत देर हो जा रहा है। इंद्रजीत जी कहाँ पे हैं? आप 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए।